के जितने भी किरदार हैं, या यूँ कहें रामायण के जितने भी पात्र हैं, वो अपने आप में अद्वितीय हैं। चाहे वो स्वयं प्रभु श्री राम का वर्णन हो, चरित्र वर्णन हो, या माता सीता का चरित्र वर्णन हो, सुग्रीव, हनुमान, राजा निषाद, भरत, लक्ष्मण, सबरी, किसी का भी चरित्र चित्रण हो, अपने आप में अद्वितीय है। किसी के जीवन शैली का अनुसरण करके मनुष्य देवत्व को प्राप्त कर सकता है। लेकिन दोस्तों, इन किरदारों के बीच में एक ऐसा किरदार और भी है जिसका वर्णन बहुत संक्षिप्त में किया जाता है। वो वर्णन है राजा जनक का। अभी हाल ही के दिनों में टीवी पर संपूर्ण रामायण दिखाई गई। हमें कहीं भी राजा जनक के चेहरे में हंसी नहीं दिखाई दी। उनके चेहरे में सदैव हमें वही भाव दिखाई दिया जो एक पिता का बेटी के ससुराल में दिखाई देता है। राजा जनक जब भी हमें अयोध्या में दिखाई दिए तो सदैव एक ऐसी ही मानसिकता के साथ दिखे, ऐसे जैसे कुछ भी किया जाए ससुराल में, बेटी के ससुराल में, तो पिता सब में सहमति दे देता है। उसी भाव में हमें राजा जनक अयोध्या में दिखाई दी। राम और रघुवंश पर टिप्पणी करना निश्चय ही एक ओछी बुद्धि का प्रतीक है। लेकिन एक लड़की का पिता होने के नाते मैं जब जनक की तरफ देखता हूँ तो मुझे उनका दर्द, उनकी पीड़ा अपने में महसूस होती है। दोस्तों, कल्पना करिए, जिस बेटी को आप डोली में बिठा करके विदा करते हैं और उससे आपकी पहली मुलाकात शादी के बाद जब हो, वनवास में एक वनवासिनी के रूप में मिले, तब आपके हृदय में कैसी पीड़ा। जब एक पिता की उपस्थिति में उसके बेटी के चरित्र पर लांछना लगाई जा रही, उसे बार बार सतीत्व प्रमाणित करने के लिए कहा जा रहा, और बेटी पिता के सामने धरती फाड़ के समा जाए, आत्महत्या कर ले, तब एक पिता पर क्या गुजरती होगी। मैं अपने इन भावों को अपनी कविता जनक जी के आंसू नामक कविता में इन्हीं भाव को अभिव्यक्त किया हूँ, सुनाना चाहूँगा। इस जगत के बेटियों संग साथ रोता हर जनक, अग्नि परीक्षा के कलिक से कलंकित होता हर जनक। राम तुम मर्यादा दिखाए रख प्रजा के मान सारी, था विवश कितना मैं वालिद चीर धरती जब तनया समाई। राजपुत्री राजवधु थी सुनैना की जुनैना, छोड़ सब महल दास दासी चल दी वन संगो प्रिय की मैना। स्त्री राजवधु थी सुनैना की जो नैना, छोड़ सब महल दास दासी चल दी वन संग प्रिय की मैना। इस जगत के बेटियों संग साथ रोता है गगन, तारिकाओं को चमकते देख रोता है गगन। ममता मई रघुवंश नायक पाषाण हृदय हो गए, निष्कलंकनी सीता के सहायक मानवता भी खो दी। जब भी लगती लांछना बेटियों के स्वाभिमान पर, तब तब उठती उंगलियां बाप के संस्कार पर, तब तब उठती उंगलियां बाप के संस्कार। कंद मूल संग वो हरि के खाई, चरणों में वो हरि के सोई। तुम गए वन पितु व्रत में, वो गई वन पति व्रत में। के जननियों संग साथ रोता घर का आंगन, द्वार गलियां चाहे श्रृंगार गाएं, सूना लागे तुलसी बिनागन। होगा विरह का विराम एक दिन, राह वो तकती रही,
जगत के नाथ में वो अपना नाथ तकती रही, रोम रोम में उसके बहती गंगा तेरे प्रेम की। तुम उतर कर पढ़ न पाए, बात मानी निष्ठुर प्रजा की। मैं कैसे चाह रखूं ऐसे राम राज्य की, हो जहां प्रचलित प्रथाएं गर्वणी परित्याग की। गौतमों को बुद्ध बनते देख रोती है धरा, ज्ञानी से अज्ञानी भला विलाप करती यशोधरा। गर्भ में रघुवंश पाले, पांव में पड़ गए हों छाले। भोज वो खुद बनाए, वन से जब लकड़ी तोड़ लाए। तिनका भी जो ना हो उठाए, अपने पितुराज में चकरी चलाए, धान कूटे, भाग्य फूटे। राम तेरे राज्य में, राम तेरे राज्य में, राम तेरे राज्य में। इस जगत की बेटियों संग साथ रोता हर जनक। राम तेरे देश में, राम तेरे देश में, राम तेरे देश में।